बिस्मिल्लाकम दोस्तों जब भी हम अबलीस शैतान के मुताल सोचते हैं तो हम साथ ये भी तस्वुर कर लेते हैं कि जैसे अबलीस बुरा है इसी तरह इसकी औलाद इसके चेले और इसके मानने वाले जिन्नात इससे भी दो हाथ आगे होंगे लेकिन दोस्तों ऐसी बात भी नहीं है जैसे इंसानों के अंदर कुछ बुरे लोग होते हैं बिल्कुल इसी तरह जिन्नात शयातीन और उलाद अबलीस के अंदर भी कुछ अच्छे जिन्नात और शयातीन होते हैं तो इसी तरह के एक उलादे अबलीस के फर्द के मुतालिक बात करते हैं जिसने आप सल्हम से मुलाकात भी की और हजरत ईसा सलातम का एक अहम पैगाम आप सल्लाम की खिदमत में पेश किया और सुनाई अपनी गमगीन दास्तान हबील और कबील के जमाने की और बताया की किसने इसे बुराई के रस्ते ऐसी निकाल कर अच्छाई का रास्ता दिखाया ये सब कुछ जानेंगे हम आज की वीडियो में वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा तो चलिए अपने मौजू का आगाज करते हैं दोस्तों ये वाक्य जिन्होंने फरमाया इनका नाम हजरत बिन मालिक अल्लाह रदील है वो फरमाते हैं कि एक रोज हम हजूर अक्रम वसल्लम के हमराह मक्का मुकरमा के जंगलात की तरफ निकले हम तहामा पहाड़ों के एक पहाड़ पर बैठे थे कि एक बूढ़ा शख्स नमूदार हुआ जो अपनी लाठी के सहारे चल रहा था इसने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया ये बूढ़ा अपनी चार और आवाज से जिन मालूम होता है फिर आप वसल्लम ने इससे दरियाफ्त किया तू कौन है इसने अर्ज किया हजूर वसल्लम मैं जिन हूँ मेरा नाम हामा बिन हैम बिन लाकेस बिन अबलीस है हजूर अक्रम सल्हम ने फरमाया की मैं तेरे और शैतान के दरमियान सिर्फ दो पुश्तों का फासला देख रहा हूँ तेरी उम्र कितनी है इसने कहा ये रसुल्ला जितनी उम्र दुनिया की है इतनी ही मेरी उम्र है या इससे कुछ कम जिन दिनों काबिल ने हबील को कत्ल किया था इस वक्त मेरी उम्र चंद बर्स की थी मैं पहाड़ों में दौड़ता फिरता था और लोगों के दिलों में वसवसे डाल दिया करता था हजूर अक्रम सल्हलम ने फरमाया ये तो बहुत बुरा अमल था इस जिन ने हजूर अकरम सल्हलम से कहा मुझे मलामत ना फरमाए क्योंकि मैं इन लोगों में से हूँ जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे और तोबा कर ली थी और दावत दीन के काम में इनके साथ ताउन किया था और इन्हें राज़ी कर लिया था इसके बाद वो जिन इतना रोया कि हम भी रोने लगे इस जिन ने कहा अल्लाह की कसम मैं बहुत शर्मिंदा हूँ और मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ इस बात से कि मैं काफी डबू नीज मैंने हज़रतलाम से मुलाकात की और इन पर ईमान लाया इसी तरह मैं हज़रत इब्राहिम अलह सलातूसम से भी मुलाकात की है और जिस वक्त हज़रत इब्राहिम अलह सलाम को आग में डाला जा रहा था मैं भी इनके साथ था और जब हज़रतूसफलातू अस्लम को कुएं में डाला गया तो मैं भी इनके साथ था और हजरत यूसुफ अलातू अस्लम ऐसी पहले इस कुएँ में पहुँच गया था इसी तरह तरहत शुआब अलातूम और हजरत मूसा सलात से भी मेरी मुलाकात हुई थी उन्होंने मुझे तौरात सिखाई थी और फरमाया था कि अगर तुम हजरत ईसा अलह सलाम ऐसी मुलाकात करो तो उनको मेरा सलाम कहना जब मेरी मुलाकात हजरत ईसी सलातम से हुई तो मैंने हजरत मूसा सलात का सलाम उन तक पहुँचाया हजरत ईसा सलातम से मुलाकात के वक्त उन्होंने मुझसे फरमाया था कि अगर तेरी मुलाकात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो तो उनको मेरा सलाम कहना चुनाचे में इसी इमानत के होने के लिए आप सल्हम की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और हजरत ईसा सलाम का सलाम आपकी खिदमत में पेश करता हूँ और आप सल्हम पर ईमान लाता हूँ हजूर अक्रम सल्हसम ने जब ये पैगाम सुना तो आपकी आंसू आ गए आपने फरमाया ईसा सलाम पर सलाम हो और ए हामा इमानत पहुँचाने की वजह से तुझ पर भी सलाम हो तेरी क्या हाजर है ए हमा इस जिन ने अर्ज किया कि हज़रत मूसा अलह सलाम ने मुझे तोराज सिखाई थी और मुझे अंजील सिखाई थी बस आप सल्ला मुझे कुरान सिखा दीजिए चुनाचे हजूर अकरम सल्हलम ने इस जिन को कुरान मजीद की तालीम फरमाई और इसको कुछ सूरते सिखाई जिनका नाम आप स्क्रीन आरोप देख सकते हैं इसके बाद आप वसल्लम ने फरमाया हामा जिस वक्त तुम्हें कोई हाजत हो तो फिर मेरे पास आ जाना और हमसे मुलाकात न छोड़ना एक रिवायत के मुताबिक हजूर अक्रम ने इस जिन को सिर्फ दस सूरते सिखाई थी हजूर अक्रम सल इस दुनिया से जाहरी तौर आरोप पर तो पर्दा फरमा गये लेकिन इस वाक्य के बाद हामा के बारे में फिर कुछ नहीं फरमाया खुदा जाने हामा अब भी जिंदा है या मर गया